क्या आपके बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम हो रही है और आप इससे बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं या बहुत ज़्यादा परेशान है कि बच्चे को बार बार सर्दी जुकाम क्यों हो रही है, या फिर कुछ दिन ठीक रहने के बाद उसे वापस से सर्दी क्यों हो जाती है? तो इसकी वजह क्या है और कौन सी ऐसी गलतियां हैं जिसके वजह से बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम होती रहती है, इस वीडियो में हम यही जानेंगे। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू बेबी हेल्थ एंड केयर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि पेरेंट्स ऐसी कौन सी गलती करते हैं जिसके वजह से बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम हो जाती है और वो बार बार परेशान होते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और इसके साथ ही अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो या इससे आपकी कुछ हेल्प हुई हो तो इसे थम्स अप ज़रूर दें। वैसे तो बच्चों को सर्दी जुकाम होने के बहुत से रीज़न होते हैं। बहुत सारी वजहों से, बहुत सारे रीज़न की वजह से बच्चों को सर्दी जुकाम होती रहती है। बच्चों की कमज़ोर इम्यूनिटी, इन्फेक्शन को कैच करना, वायरल इन्फेक्शन, ये सारी चीज़ों की वजह से बच्चों को सर्दी जुकाम तो होता ही है। लेकिन इन सब के अलावा और भी ऐसे रीज़न हैं जिससे कि पेरेंट्स गलती करते हैं और जिस वजह से बच्चों को सर्दी जुकाम होती है। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि पेरेंट्स ऐसी कौन सी गलती करते हैं जिस वजह से बच्चों को सर्दी जुकाम होती है। सबसे पहली गलती है कि माँ अपना ध्यान नहीं रखती है या फिर ठंड में काम करती है। डिलीवरी के बाद से हर माँ की बॉडी बहुत ही वीक हो जाती है और उसे रिकवर होने में टाइम लगता है। ऐसे में बच्चे बहुत ही छोटे होते हैं, उनका ध्यान रखना, घर संभालना, बाकी सारे काम करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ऐसे में माएँ अगर ठंडे पानी में काम करती हैं या फिर वो अपना ध्यान नहीं रखती हैं जिस वजह से कि उनको सर्दी जुकाम हो जाती है, उसके वजह से उनके थ्रू बच्चों को भी सर्दी जुकाम हो जाते हैं। जी हाँ, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रीज़न है क्योंकि अक्सर जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं वो अपना ध्यान नहीं रखती हैं जिस वजह से उनको सर्दी जुकाम होता है। और उन्हें सर्दी जुकाम हो जाने की वजह से वो बच्चे को जब फीड कराती हैं तो फीडिंग के थ्रू उनके बॉडी की ठंडक बेबी में पास ऑन हो जाती है जिसकी वजह से बच्चों को भी सर्दी जुकाम हो जाती है और उन्हें ठंड लग जाती है। इसीलिए ये ज़रूरी है कि जब तक माँ ब्रेस्ट फीड करा रही है, यानी जब तक वो बच्चे को दूध पिला रही है, तब तक ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि माँ अपना ध्यान रखे, अपने आप को सर्दी जुकाम से बचाए, अपने आप को बीमारियों से बचाएं ताकि बच्चा भी अच्छा रहे। दूसरा रीज़न है कि अक्सर लेडीज़ क्या करती हैं, अपने बाल धोती हैं, सर धोती हैं, उसके बाद से वो अच्छे से सुखाती नहीं हैं, यानी अपने बालों को वो अच्छे से नहीं सुखाती हैं, उनका सर गीला रहता है और उसके बाद वो तुरंत बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं। इसकी वजह से ये होता है कि सर गीला रहने की वजह से उनकी बॉडी में भी ठंडक रहती है और फीडिंग के थ्रू माँ के बॉडी की ठंडक बेबी में पास ऑन होती है जिससे कि बच्चे के भी बॉडी में ठंडक जाती है और उसे सर्दी जुकाम हो जाता है। इसीलिए ये ज़रूरी है और हर माँ ये चीज़ का ध्यान रखे कि अगर उनका बच्चा छोटा है और वो अपने बच्चों को ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो वो टाइम पे अगर वो अपना बाल धोती हैं तो उसे अच्छे से सुखा ले ताकि उनका सर गीला ना रहे। या फिर ये भी कर सकती हैं कि जब आप सर धोती हैं उसके तुरंत बाद बच्चे को फीड ना कराएं, कुछ देर बाद ही बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराएं जिससे कि बच्चे की बॉडी में ठंडक नहीं जाएगी और उसे सर्दी जुकाम होने के चांसेस भी कम होंगे। अगली गलती ये होती है कि बहुत से मदर्स चावल खाती हैं। आपको तो पता ही है, चावल ठंडे होते हैं, चावल की तासीर ठंडी होती है और ज़्यादा चावल खाने की वजह से बॉडी में भी ठंडक आती है। अक्सर जब सर्दी जुकाम होता है या खांसी होता है तो डॉक्टर्स हमें चावल खाने से मना करते हैं। वो इसीलिए कि चावल की तासीर ठंडी होती है, वो ठंडक देती है बॉडी को। तो इसीलिए अगर फीडिंग मदर्स ज़्यादा चावल खाएंगी तो उनकी बॉडी में ज़्यादा ठंडक रहेगी जिससे उनके साथ साथ उनके बेबी को भी प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे तो फल खाना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अगर हम गलत टाइम पे फल खाते हैं तो वो भी गलत साबित होता है। यानी फ्रूट्स तो अच्छे हैं लेकिन उनके खाने का टाइम अगर गलत हो तो फ्रूट्स गलत इफ़ेक्ट डालते हैं। इसीलिए खासकर सर्दियों के मौसम में सुबह के टाइम पे और शाम के टाइम पे फ्रूट्स खाना अवॉइड करें। अगर आप चाहें तो दोपहर के टाइम में फ्रूट्स खा सकती हैं और इसमें भी ये कोशिश करें कि ठंडी तासीर वाले फल ना खाएं। जिन फलों की तासीर ठंडी होती है या फिर जो ठंडक देती हैं, ऐसे फल खाना अवॉइड करें, खासकर सर्दियों के मौसम में। इससे आपको तो फ़ायदा होगा ही, आपके साथ आपके बच्चे को भी फ़ायदा होगा और उसे भी ठंड नहीं लगेगी।
अगर किसी वजह से आपको सर्दी हो जाती है, यानी आपको कोल्ड कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, तो शुरुआत से ही होम रेमेडीज़ ट्राई करें, जिससे कि वो ज़्यादा ना बढ़े और थोड़े से में ही ख़त्म हो जाए। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हो गई है तो डॉक्टर के पास जाके दवा ज़रूर लें, क्योंकि इससे बच्चे को भी काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ सकता है। लेकिन अगर थोड़ा बहुत है या फिर जस्ट शुरुआत हो रही है, तो उसे आप होम रेमेडीज़ से भी ट्रीट कर सकते हैं। अगर किसी वजह से बच्चों को भी सर्दी ज़ुकाम हो जाती है, तो उनके लिए भी आप होम रेमेडीज़ ट्राई कर सकती हैं। बच्चों के सर्दी ज़ुकाम को ट्रीट करने के लिए एक डेडिकेटेड होम रेमेडी वीडियोस मैंने बनाई हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उसे भी ज़रूर चेकआउट करें। इसमें बहुत ही इफ़ेक्टिव और असरदार घरेलू नुस्खे बताए गए हैं, जिससे कि आप अपने बच्चे के सर्दी खांसी को और ज़ुकाम को 2 से 3 दिन में यूँ ठीक कर देंगी। तो उस वीडियो को ज़रूर देखें और इफ़ेक्टिव होम रेमेडीज़ अपने बच्चे पे ज़रूर ट्राई करें। इसके अलावा आप एक और चीज़ कर सकती हैं कि अगर आपके बच्चे को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम हो गया है, तो आप होम रेमेडीज़ अपने ऊपर ट्राई कर सकती हैं। यानी इसका क्या फ़ायदा होगा, अब मैं आपको समझाती हूँ। एक्चुअल में आप जो भी खाती हैं या जो भी पीती हैं, जो भी चीज़ें लेती हैं, वो ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू कन्वर्ट होकर बेबी को मिलता है। सेम ऐसा ही इफ़ेक्ट होम रेमेडीज़ पे भी होगा। अगर कोई घरेलू नुस्खा या कोई उपाय आप करती हैं, तो वो आपके ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू आपके बच्चे को भी मिलता है। उसका इफ़ेक्ट और उसका असर बच्चे पे भी होता है, जिससे कि उसके सर्दी खांसी में भी उसको राहत मिलती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपका बेबी 6 महीने से छोटा है, तो आप उसके लिए एक्सटर्नल होम रेमेडीज़ ट्राई कर सकती हैं, उसे अगर सर्दी ज़ुकाम या खांसी हो गई है तो। लेकिन आप उसे कुछ खिलाने वाली रेमेडीज़ नहीं ट्राई कर सकती, क्योंकि वो 6 महीने से छोटा है और 6 महीने के छोटे बच्चे को हम कुछ भी नहीं खिला सकते। इसीलिए वो टाइम पे आप क्या करें कि कोल्ड और कफ़ की होम रेमेडीज़ आप अपने ऊपर ट्राई करें। जो खाने वाली चीज़ें होती हैं या जो रेमेडीज़ हम खाने के थ्रू लेते हैं, वो रेमेडी आप अपने ऊपर ट्राई करें और उसका इफ़ेक्ट या फिर उसका असर आपके ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू आपके बेबी को मिलेगा, जिससे कि बेबी के सर्दी खांसी को भी आप अपने ऊपर से इनडायरेक्टली ट्रीट करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और मैंने जो आपको ये गलतियाँ बताई हैं, शायद आपको इससे पहले ये नहीं पता होंगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप खुश रहिए और अपने बच्चे का भी ध्यान रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।